हाय, आई हाय, हेलो, हाउ आर यू? एम गुड, हाउ आर यू? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? एकदम बढ़िया. हाय गाइस, हाय अच्छा, आपको एवरीवन. थोड़ा सा कैमरा थोड़ा सा पीछे करना पड़ेगा, बिकॉज़ आई कांट सी योर फेस प्रॉपरली. कैन यू सी नाउ? नो, थोड़ा सा पीछे आना पड़ेगा. आई कैन सी योर हाफ फेस. अच्छा, व्हाई इज इट सो? मुझे तो दोनों के फेसेस पूरे दिख रहे हैं. अब ठीक है, नाउ इट्स बेटर. सो हाउ आर यू? I'm good. How are you? I'm good too. क्या हो रहा था? How's everything going? Pretty good, yeah. Been relaxing, been chilling, then been shooting. So yeah, that's what's happening actually. You're still shooting? I thought it's over. Yeah, the show is over, but I am shooting for my next project now. Oh Yes. wow! So हम आपको कहाँ देख सकते हैं next? Are you gonna reveal it or it's just a surprise? It was supposed to be a surprise, but news and media, you know, they're pretty तेज होते हैं बड़े. सो उन्होंने निकाल ही दिया खबर. एंड यू नो, सो अ लॉट ऑफ पीपल नो बाय नाउ, बट आई रियली वांट टू अनाउंस इट ऑफिशियली सम अदर डे. बट राइट नाउ आई कैन जस्ट टेल यू दैट यस, आई एम शूटिंग फॉर समथिंग एंड इट्स गोना बी आउट सून. ओह वाओ, दैट्स ग्रेट. बट लेट मी टेल यू अदिति, यहाँ पे कलीरे, यहाँ पे ये जादू है जिनका सबने देखा है एंड एवरीबडी एंजॉयड इट एंड थैंक एवरीबडी लव्ड इट. एंड मुझे ये यू. पूछना है कि डू यू रिमेम्बर योर फर्स्ट ब्रेक, हाउ यू गेट योर फर्स्ट ब्रेक इन कलीरे? यस यस, ऑफ कोर्स दैट वाज लाइक वन ऑफ माय फेवरेट मेमोरीज ऑनेस्टली, बिकॉज आई वाज डूइंग दीज यूट्यूब वीडियोस इन दिल्ली एंड आई वाज जस्ट अ ओके. सिंपल गर्ल देयर. यू नो, यूट्यूब बिकी वाज स्टार्टिंग टू कम अप एंड बिकमिंग फेमस फेमस एंड ऑल. So I did this audition for this show Kalire, and I changed the script. I changed the whole script, and I don't know how it just worked and it clicked by God's blessings. And I was selected there, and then they called me to Bombay, and we did these mock shoots and look tests and everything, and then I started shooting. Wow. It happened So like was that in. easy, or it was just like, you were waiting for No. that call or something like that? Yeah, I was waiting for that call, and in fact, some other call got selected for it. But then I was very upset, and I was like, "Okay, nahi hone wala." And I was in Delhi, and I was like, "There's no use of going to Bombay now. It's not gonna happen and all." But eventually, like I remember 21st October, they called me, and 2017, and they called me up in the evening, and I had really high fever, and I was very upset and depressed because I had asked my parents that just give me 1 year, let me pursue my dreams and do what I really want to, and then if nothing happens, I'll do what you will tell me. If you want me to do a job, I'll do a job. If you want me to marry, I'll do whatever you guys say, but just give me 1 year to pursue my dreams and work for them. And by God's grace, I got a call and they were like, "Come to Bombay tomorrow." And I was like, "I cannot come again and again. Just tell me what is final." And they were like, "No, ma'am, you're finalized as the lead of our show coming on Zee TV. So just come tomorrow." So I took the first flight to Bombay from Delhi and I came here. So अभी आपने खुद बताया कि यू टोल्ड योर पेरेंट्स कि मुझे 1 साल चाहिए. जी सो जी वो आपको लाइक व्हाट दे वांट यू टू डू एट दैट टाइम? So I was doing journalism and mass communication. So any which way, I wanted to come into media and in front of people because I really like being on camera and doing things for people. So I thought either I'll become an anchor or back then a lot of people were that VJs and Yeah, there was MTV a time and craze of yeah, there VJs was and everything. right. So I thought I'll do that. Otherwise, I'll just go ahead with the RJing or something like that. Maybe news anchoring or something. But I really wanted to be in media industry. And mama and papa were okay with it. They were happy and they just wanted me to work and not be sitting at home and do nothing. So I Yeah. started, like I didn't start, but my friend started this YouTube channel, Rishsam, and I started working with him as an actor. And we both used to write our scripts, and he used to write the script, and we both used to act, and it was You super used to fun. write your own script? When I used to do YouTube and Wow. all, then we used to write our own dialogues and add puns in it. So it was pretty cool time, yeah. I was in college first, second year, I guess.
when I started doing it, and during third year we became really popular in north, like you know, Delhi side and everything. So it was pretty cool. So what was your reaction जब आपको पता चला कि okay Arjun is your co-star, your first co-star? Yeah, I never followed TV industry, honestly. All I knew was about Sushant Singh Rajput and Sharad Kelkar, the Okay. only two guys I knew Okay. from TV. So I had no clue about Arjit or anybody, in fact. I had no clue about anyone. I was not a TV person. All I used to watch was animated cartoons and all. So I never really was into TV and everything. So I never watched his Oh. work. But then when I Googled him, I really thought, yeah, he's a hot human. Like, yeah, he's hot. That's what I thought Yeah, when he I is. saw him on Google, and when I met him, he was really sweet. Yeah. So which set life you miss the most? Kalire or ye jadu hai jinna? Yeah, the tough one. I knew that would come. Honestly, I You know, just. I was getting, since I announced that I'm going live with Aditi, I was getting like so many DMs, like so many, my DM was flooded with messages, ke ask her this, ask her that. I was like, okay, Oh, that's not that's so. possible, but I'm gonna try my best. So sweet. I know people really do wonder कि किसको ज्यादा प्यार करते हैं सेट पे, मतलब क्या है, कौन सा शो से ज्यादा लगाव था एंड ऑल. बट देन एट द सेम टाइम आई रियली थिंक बोथ दी शोज वर डिफरेंट, एंड फॉर मी बोथ मैटर्स अ लॉट. लाइक कलीरे वॉज माई फर्स्ट शो, एंड फर्स्ट शो इज ऑलवेज सुपर स्पेशल. बट और एट द सेम स्पेशल टाइम या ये जादू है जिनका हैज बीन amazing on a next level, on a different level, and I really think I don't even know if any other show, or I really hope things work in the best way. But at the same time, I think Ye Jaadu Hai Jinka was super special. Both of the shows were really nice. I cannot compare them because ये जादू है Kaleera जिनका, तो was सुनना first. स्पेशली ना, मुझे वो प्रिंसेस वाली वाइब्स आती थी, यू नो दैट Yeah, it डिज्नीलैंड was. प्रिंसेस एंड दिस काइंड ऑफ वाइब्स. सो इट वाज सो Yeah. लाइक, मतलब बहुत ही मजा आता था देख के, लाइक आफ्टर प्रॉपर वो सास बहू डेली सोप्स देख देख के ना, इट वाज समथिंग यही वेरी डिफरेंट एंड वेरी यू नो इंगेजिंग एंड ऑल. सो उसके इवन भी आई मुझे लव्ड स्पेसिफिकली भी शूटिंग काफी, फॉर इट. या इट वाज सुपर फन टू एंड शूट लेट मी एज टेल वेल, यू, योर मोस्ट ऑफ क्योंकि द फैंस वो सब है भी टीनेजर्स, यू नो जो अट्रैक्ट राइट. होते हैं ऐसी स्टोरीज से. ओह सो दिस इज आई सो नो. क्यूट. एंड सो अब लाइक कौन सा ऐसा, लाइक कभी ऐसा, लाइक कौन सा ऐसा कैरेक्टर है या कौन सा ऐसा ड्रामा है यू ऑलवेज वांटेड, लाइक कि काश ये मेरे पास होता, काश मैं ये प्ले करती, यू नो आई वांटेड या टू प्ले आई दिस. थिंक कि जो होता है और जो आता है आपकी लाइफ में, वो इवेंचुअली यू नो अच्छा ही होता है. सो ऐसा कुछ ऐसे पर्टिकुलर नहीं है यार कि ये होता तो मैं. व्हाट काइंड आई ऑफ अ थिंक जो कैरेक्टर यू मैंने वांट टू किया प्ले है, नेक्स्ट? व्हाट आई एम प्लेइंग इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट आई हैव प्लेड बिफोर, क्योंकि मीरा और रोशनी जो मेरे कैरेक्टर्स थे, दोनों ही कहीं ना कहीं बहुत चुलबुले एंड यू नो बहुत बातें करने वाले या थे, बहुत बबली एंड ऑल. एक्सप्रेसिव थे. बट अब जो मैं रोल कर रही एग्जैक्टली. हूँ फिलहाल, वो मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग है, इंटरेस्टिंग है, बिकॉज इट्स गोना बी वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट आई हैव प्लेड बिफोर. सो शी इज मोर लाइक क्वाइट टाइप, मोर इंटरनल, यू नो द पेन इज इनसाइड, एंड यू नो नॉट सुपर एक्सप्रेसिव, नॉट सो लाउड. सो इट्स गोना बी रियली डिफरेंट फॉर माई व्यूअर्स टू वॉच मी एक्ट एज काजल. द नेम ऑफ द कैरेक्टर इज काजल. सो इट्स गोना बी ओके. रियली डिफरेंट एंड इंटरेस्टिंग एट द सेम टाइम, बिकॉज दे आर नॉट गोना सी मी एज मीरा और रोशनी और आदिति. There's no chilbuli side or you know the fun zone and everything, so it's going to be different and challenging, and I'm really enjoying playing it. So what do you miss the most about ये जादू है जिनका? I miss the set, I miss the people the most, I miss doing stunts there. I think everything, and from everyone to everyone, from my co-actors to my crew to my you know set pe jo spot dadas hote hain, to everyone, like the set had this amazing vibe. Matlab when I say it, I genuinely mean it, because the vibe was so good, so positive, people were so nice, and I was you looking know. at your stories, आपका जो लास्ट डे था शूट के ऊपर, which was very emotional, I guess. Yeah, I was crying so much. I cried so much. अटैचमेंट हो जाती है ना, इतना अरसा एक सेट पे जाना, लोगों से लोग Yes. एक तरह के लोगों से मिलना है, फैमिली सब मिल होने लग जाता है, यू नो इवन लाइक ऑल Exactly. द वर्क प्लेसेस, इवन इफ यू गो टू द ऑफिस सेम डे फॉर 2-3 इयर्स,
you make friends over there, attachment ho Right. jati hai, and then you know Right. something like that. So are you still in touch with all your co-stars from Kaleera and Jin Jadhav and Jinju? कलीरे के ज्यादा लोगों से टच में नहीं हूँ. आई ट्राई टू स्टे इन टच, बट यू नो सब अपने अपनी लाइफ में तो बिजी हो जाते हैं कि कोई टाइम नहीं देता. बट एट द सेम टाइम मैं जादू के सारे लोगों से अभी फिलहाल टच में हूँ, एंड यू नो आई कीप कॉलिंग एंड मैसेजिंग एवरीवन, बिकॉज जादू फैमिली वो लिटरली जादू ही फैमिली है, यू नो लिटरल फैमिली, बिकॉज हम लोग सब लंच इकट्ठे करते थे, हम लोग पार्टीज भी करते थे, घूमने जाना ये सब कुछ. तो आई थिंक आई हैव अ वेरी डिफरेंट लेवल ऑफ इमोशनल कनेक्शन विद पीपल फ्रॉम ये जादू है जिनका. अदिति, कभी ऐसा होता है क्योंकि अब आपको ऑलमोस्ट 4 to 5 years हो गया इस इंडस्ट्री में, राइट? यू मेक थ्री फ्रेंड्स एंड इयर्स एवरीथिंग, 3 years, या 3 years, तो आपको आप इंडस्ट्री में आपके फ्रेंड्स बन जाते हैं, बट एट द सेम राइट. पॉइंट ऑफ द टाइम आपके वो एक कंपैरिजन भी होता है, यू नो, सब अक्सर फ्रेंड के साथ भी होता है. कभी ऐसा हुआ है कि यू नो योर फ्रेंड्स, और फिर वो चीज आ जाती है बीच में ना जाते हुए भी, समटाइम्स इट नहीं हैपन, यार, और टच लाइक वुड, समथिंग लाइक दैट. ऑनेस्टली जितना हम बाहर से इंडस्ट्री को देखते हैं ना, हमें लगता है अरे ये लोग ऐसे, ये लोग वैसे, या ऐसे होता है, यू नो, बिकॉज आई हैव बीन एन आउटसाइडर, नॉट लाइक Yeah, बोर्न एंड ब्रॉट अप exactly. इन अ इंडस्ट्री थिंग. आई एम नॉट अ चाइल्ड आर्टिस्ट, बट व्हाट आई हैव ऑब्जर्व एंड सीन इज इंडस्ट्री बहुत प्यारी है यार. पीपल आर रियली नाइस एंड पीपल आर रियल. ऐसा कुछ मैं जितने लोगों से टच वुड मिली, आई थिंक माई वाइब अट्रैक्ट्स माई ट्राइब, तो मैं जितने लोगों से मिली हूँ सब बहुत प्यारे हैं. देयर इज नो कंपैरिजन और कुछ कुछ भी नहीं. लाइक आई एम फ्रेंड्स विद अ लॉट ऑफ पीपल हु आर लाइक डूइंग रियली वेल, एंड आई विश देम ऑल द लक एंड ऑल द ब्लेसिंग्स कि वो आगे भी बहुत अच्छा करे. एंड आई थिंक सपोर्ट करता है कोई इंसान दूसरे को अपना आप अगर पॉजिटिव हो ना, तो आई थिंक यूजुअली मोस्ट ऑफ द टाइम, 90% ऑफ टाइम लोग और आपकी अराउंड सराउंडिंग्स जो है आपके अराउंड सब पॉजिटिव ही रहते हैं. So, I think I always push people up and I, you know, try to lift people up. I never bring them down or do anything bad to them. So, I hope ki koi bhi aisa nahin karega, and nahin hota yaar. I don't think so, aisa hota hai. क्योंकि मुझे होता है ना, क्योंकि इवन क्या अगर टीवी इंडस्ट्री ना भी हो, कुछ और भी हो, किसी आप Right. किसी और करियर में भी होते हैं, आप फ्रेंड्स बन Comparison जाते हैं, लेकिन तो फिर कंपटीशन और पता है कंपैरिजन होते लोग नहीं हैं. करते, हम लोग नहीं करते, दुनिया करती है. यू नो फॉर एग्जाम्पल एग्जैक्टली. मैं इधर बैठ के ना जज करूंगी कि दीपिका ज्यादा अच्छा कर रही है या ये, दीपिका और कोई और जज नहीं कर रहा होगा अपने आप को कि वो बेटर कर रही है या हम. तो यू नो इट्स जस्ट लाइक दैट. सो इट्स जस्ट दैट आई थिंक हम लोग नहीं सोचते उतना कि कौन बेटर कर रहा है या क्या है, जो फ्रेंड्स है स्पेशली. बाकी अननोन लोगों से तो आप कंपेयर क्यों ही करोगे. आई थिंक आपको अपना प्रोग्रेस देखना चाहिए. ये चीज मैं लाइफ में सीख रही हूँ और सीखी है कि आपको अपना प्रोग्रेस देखना चाहिए, आपको अपने हिसाब से बढ़ना चाहिए, क्योंकि सबकी लाइफ अलग है, सबकी जर्नी अलग है, सब अलग जगहों से आए हैं, सबकी अपनी अपनी कहानी है. तो बिल्कुल. मैं जो प्रोग्रेस कर रही हूँ, जहां मैं पहुंची हूँ, जरूरी नहीं है कि कोई और, यू नो, हो सकता है कि उन्होंने मुझसे पहले स्टार्ट किया हो और वो मुझसे ज्यादा फेमस हो, या हो सकता है जिन्होंने मेरी बात स्टार्ट किया हो वो मुझसे ज्यादा फेमस हो. तो सबकी अपनी जर्नी है यार, इसमें आप कंपेयर कर ही नहीं सकते हो कि नहीं, किसी भी दो लोगों को. एग्जैक्टली. अच्छा, तो इफ आई एम नॉट रॉन्ग, यू आर फ्रॉम दिल्ली, राइट? यस आई एम फ्रॉम दिल्ली. सो जब आप मुंबई शिफ्ट हुए, Did you came alone, or how was you know, कैसे adjust किया and everything? Was it Yeah, my difficult? mother has been a super supportive. My parents, my brother, like my whole family has been super supportive about it. तो मेरी मम्मा स्टार्टिंग में मेरे साथ आई थी 5-6 months के लिए. मम्मा और मैं अकेले ही रहे थे. बट देन आई वॉज लाइक आई डोंट वॉन्ट टू स्टे विदाउट माई पापा एंड माई भाई एज वेल. सो वो दोनों भी आ गए थे. सो नाउ आई स्टे विद माई होल फैमिली. एंड इनफैक्ट जो मम्मा पापा को या भाई को दिल्ली जाना होता है, तो माई नानी जी कम्स ओवर एंड टेक्स केयर ऑफ मी, यू नो, Oh, स्टे विद मी. how sweet! Like super सो supportive family, huh? या टच वुड, दे बीन वेरी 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 सपोर्टिव. So अदिति, अब क्योंकि अब वेब सीरीज का, मतलब मोस्टली लोग, देयर इज बहुत जी बड़ी ऑडियंस है वेब सीरीज की भी, ठीक है? जी जी सो जी डू यू वांट टू प्ले सम काइंड ऑफ वेब सीरीज, और यू नो व्हाट आई एम काइंड डूइंग अ वेब ऑफ, सीरीज ओनली, जो मैं आपको बता रही थी, जो मैं एक नया कुछ करने वाली हूँ. सो इट्स अ वेब सीरीज ओनली, इट्स नॉट टीवी नाउ. ओके.
Yeah, so I Oh, now wanted to that's enter into different. web series. Yeah, I really wanted to enter into web space and OTT. यार, क्योंकि उनकी काफी अब So बहुत ऑडियंस बढ़ रही है डे बाय डे वेब जी सीरीज की. इवन के यस जो हमारे बड़े भी है ना, दे आर स्विचिंग टुवर्ड्स वेब सीरीज या इंस्टेड फ्रॉम ऑफ दे आर मूवीज वॉचिंग पीपल आर नेटफ्लिक्स एंड वर्किंग ऑल द टाइम. राइट दे आर जस्ट राइट स्विचिंग इट फ्रॉम द टीवी. वो जो एक था ना पापा माई जनरेशन, राइट यहाँ सब बड़े बस दे यूज्ड टू स्विच टू द टीवी, बट नाउ इट्स नॉट लाइक दैट. एवरीबॉडी इवन आर मेरे पेरेंट्स भी दे आर ऑलवेज ऑन लाइक नेटफ्लिक्स और यूट्यूब, दे आर वॉचिंग सीरीज और ड्रामास लाइक दैट. सो या दे श्योर एंजॉय श्योर दैट राइट मोर आई गेस नाउ. राइट या इट्स टाइम फॉर वेब सीरीज नाउ. सो इतने ज्यादा फैंस हैं, इतने क्रेजी फैंस हैं, एनी क्रेजी अरे फैन स्टोरी? यार क्रेजी तो आई थिंक मैं हूँ. फैंस तो क्रेजी नहीं होते, क्रेजी तो मैं हूँ. नहीं, दे नॉट क्रेजी, दे सुपर लविंग यार, एंड आई अप्रिशिएट ईच वन ऑफ देम. आई रियली फील सो नहीं, ओवरवेल्म्ड कुछ एंड ऐसा कभी सो किसी कुछ किया ब्लेस्ड. हो जो बिल्कुल बिल्कुल बस टच कर गया, स्वीट, इट्स इसमें जस्ट भी क्रेजी. मेमोरेबल या थिंग या एवर. या लॉट ऑफ पीपल हैव डन सम वेरी स्वीट, आई वुड से स्वीट, नॉट इवन क्रेजी, द वेरी स्वीट एंड सो लविंग, एंड दे जस्ट वॉच मी थ्रू द स्क्रीन, एंड दे जस्ट वॉच मी ऑन स्क्रीन एंड दे लव मी एंड दे लव अस सो मच. इट्स इनसेन ऑन अ नेक्स्ट लेवल. इट्स सो ओवरवेलमिंग दैट पीपल आर लविंग एंड पीपल आर सो केयरिंग एंड पीपल डू things for you just by watching you on screen. It makes me feel very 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 overwhelmed. So yeah, people have done a lot of things. Yeah, I've got a lot of love, as received love in form of gifts, and every day there was a gift on my set. जादू के सेट पे कुछ ना कुछ छोटा छोटा letters or something or the other. So I received Apple Watch last year on Christmas through a fan. So that was huge. I think Oh. ki it's very sweet, because people are doing things for others. It's very sweet without any expectations or anything. So that was very very Exactly. very sweet. You're blessed. I am blessed actually, thank ओके, God, सो every बहुत अब moment. क्योंकि जब से ये जादू जिनका खत्म हुआ है, सबका सब फैंस का एक ही क्वेश्चन है कि इफ जी अदिति गेट्स द चांस टू वर्क विद विक्रम अगेन, विल शी डू Of course, दैट? why not? Why not? It's I would do it for free. Yeah, why not? He's a very sweet human, and I loved working with him, and he's been such a supportive and nice co-star. So I think I would love to work with him again. और मैं आपके प्रोफाइल देखी थी, आप गाना भी गाते हो, राइट? एंड हाँ, यू हैव कभी अमेजिंग वॉइस, कभी. आई मस्ट से. सो कभी नो, इट्स सोचा है जस्ट कि कभी ऐसे ही बात प्रोफेशनली ही भी जरा रैंडम. ट्राई मारना चाहिए, जस्ट अ कवर और समथिंग लाइक दैट? सो दैट व्हेन आई वाज लाइक आई डोंट नो, आई मस्ट बी इन 12th और समथिंग, तो मैं मिरर के सामने अपना परफ्यूम का बॉटल लेके फुल शकीरा एंड जेलो देख के एंड मेरून 5 के गाने एंड कोल्ड प्ले एंड एवरीथिंग. सो आई यूज्ड टू सिंग देम ऑन दैट परफ्यूम का बॉटल ऐसे लेके फुल फील के साथ. सो आई वांटेड टू परफॉर्म ऑन रॉक स्टेज इन लाइफ. या बट देन आई थिंक आई डोंट हैव द वॉइस फॉर दैट, सो आई वोंट नो, बट यू हैव एन नो अमेजिंग वन. वॉइस. आई सॉ लाइक बट इट एक या इज दो वीडियोस मैंने आपके देखे, यू हैव क्वाइट अ गुड वॉइस. एंड एक लाइफ आई पे एम आई लाइक अ वाज वाचिंग बाथरूम दैट सिंगर और समथिंग. यू सैंग दैट सॉन्ग, ये जादू है जिनका द टाइटल ट्रैक, एंड यू वर क्वाइट या गुड. कहानी हमारी. थैंक यू कहानी थैंक है यू. और वो बहुत खूबसूरत गाना है, आई मस्ट से, या वेरी वन ऑफ माय ब्यूटीफुल सॉन्ग. फेवरेट सॉन्ग्स. लास्ट नाइट ओनली आई वाज लिसनिंग टू इट. आई रियली लव दैट सॉन्ग. दैट सॉन्ग हैज अ एंड यू आर डिफरेंट एंड अ लकी इनफ, कोर्स वाइब. मैंने कि अब वो ट्रेंड चला गया है इंडियन टेलीविजन में, कि हर का अपना टाइटल ट्रैक सॉन्ग है है हर राइट. ड्रामे का. आई बहुत एग्री. कम यस कम यस ड्रामा यस का है, और वो भी एक तो कम है, ऊपर से इतना अच्छा है. इतना सो यू अच्छा आर भी नहीं लकी है इनफ. लोगों का यूजुअली. बट या आई वाज या सो फोर लाइंस आई मस्ट से, व्हाट एवर दे डू दे रियली मेक इट बिग एंड अमेजिंग. यूजुअली व्हाट एवर आई नो अबाउट देम, आई थिंक दे आर अमेजिंग प्रोड्यूसर्स, अमेजिंग प्रोडक्शन हाउस, एंड जो भी वो करते हैं ना, वो कुछ कमाल ही करते हैं आउट ऑफ द बॉक्स एंड कुछ बहुत अच्छा. सो आई थिंक कहानी वॉज अ ब्यूटिफुल सॉन्ग, एंड देन हमारे शो का थीम ग्रैंडियर, एवरीथिंग वॉज सो बिग एंड सो So इट वॉज which अमेजिंग. role you enjoyed the most, Meera or this Roshni?
यार वही पागल, दोनों ही मुझे बहुत मजा आया बिकॉज मीरा वॉज माई फर्स्ट, आई वॉज रॉ बैक देन, कुछ नहीं पता था, कोई क्लू ही नहीं था दुनिया के बारे में, टीवी इंडस्ट्री के बारे में, कैमरा से रिलेटेड बहुत कम नॉलेज थी. तो मैंने एज मीरा बहुत कुछ सीखा एंड आई रियली एंजॉय डूइंग मीरा, क्योंकि बिल्कुल ही काफी हद तक मेरी जैसी थी, झल्ली पंजाबी कुड़ी कुछ भी बोलती है. सो आई थिंक आई लव डूइंग मीरा. एंड रोशनी के लिए आई रियली लाइक डूइंग द स्टंट्स एंड वाज सो डिफरेंट, यू नो, सिमसन समारा एंड यू नो ऑल दैट. सो इट वाज सो स्वीट एंड सो डिफरेंट. सो आई रियली एंजॉयड बोथ द कैरेक्टर्स एंड आई थिंक आई एम एंजॉयिंग द थर्ड वन एज वेल. यार सारा काम एंजॉय करना चाहिए, मैं किसी को कंपेयर ही नहीं कर सकती, सब बहुत अच्छा है. मतलब कि हैव यू एवर बीन टू पाकिस्तान? Yeah, I wish, I really want to visit Pakistan because I've heard कितना सुंदर है, सबसे सुना है वहाँ के लोग इतना प्यारा बोलते हैं, उनका लहजा इतना खूबसूरत है ना, तो मुझे इतना मन है पाकिस्तान आने का, पर अभी तक तो मौका नहीं मिला. पर अगर मिलेगा तो जरूर आइएगा, वी लाइक डेफिनेटली डेफिनेटली पक्का. जरूर हम आपकी जो भी खिदमत कर सके हम करेंगे, अरे आपके एक मेहमान नवाजी शुक्रिया, करेंगे. अरे सो स्वीट, डेफिनेटली डेफिनेटली. आप कहाँ से हो पाकिस्तान में? मैं मुल्तान से हूँ. मुल्तान, वाह. मेरी दादी जी आप एक टाइम पे, पार्टीशन के टाइम पे वो लाहौर से आई थी, सो मेरी फैमिली ओके. वहां की है. और मेरी नानी इंडिया से आई थी पार्टीशन के टाइम पे, सो ओह इट्स लाइक थिंग्स लाइक दैट वाह, मैं यूजुअली आई सुनने नो. को मिलता है. और सो मतलब मेरी मुझे मतलब दादी इट्स जी जस्ट मुझे स्टोरी बाउंड्रीज एंड सुनाती एवरीथिंग, थी. बॉर्डर्स एंड या ऑल, लोग बिल्कुल सेम है, उनकी सोच राइट, सेम है एंड आई एवरीथिंग, नो, और ये सब कुछ इट्स ऑल इन द मीडिया एंड आई गेस इन द पॉलिटिक्स एंड या इट्स एवरीथिंग. ट्रू, आई अपार्ट फ्रॉम एग्री विद दैट, वी आर द यू, सेम पीपल, वी लव यू गाइस इग्नाइट. और आई मैं आप लोग टोटली से भी एग्री. सो वेलकमिंग एवरी टाइम, मैं जब भी किसी को अप्रोच करती हूँ सो वेलकमिंग एंड सो हैप्पी टू सी, यू नो के ओके दे वांट टू हियर अस, हियर फ्रॉम अस. सो या या डेफिनेटली, या आई नो पीपल आर ब्यूटिफुल, इट्स जस्ट सम पीपल आर बैड जो सबको कोशिश करते हैं या खराब करने की, एग्जैक्टली बट आई थिंक अभी स्पेशली विद टेक्नोलॉजी लोग बहुत समझदार होते जा रहे हैं, एंड यू नो दे अंडरस्टैंड व्हाट्स ओके. रियल. तो अदिति लेट्स गो टू, बहुत सारी बातें कर ली हमने, लेट्स डू सम फन सेगमेंट्स. आर यू रेडी? हाँ श्योर, आई एम रेडी. ओके द कैन यू गाइस फर्स्ट सी वन. मी प्रॉपरली? राइट, आई होप आई एम नॉट या लाइक या टू या क्लोज टू द कैमरा और नो नो एनीथिंग. नो नो परफेक्ट, नो, इट्स फाइन. ओके द फर्स्ट सेगमेंट इज दैट यू हैव टू टेल द स्टोरी बिहाइंड द पिक्चर. ओके ओके. ओके, दैट्स वैभवी एंड मी, एंड ओके वैभवी इज अ स्वीट हार्ट, आई जस्ट लव हर, शी इज अ किडो एंड शी इज जस्ट लाइक मी यार, आई जस्ट लव हर. सो ये पिक्चर है हमारी जब हम मैं कालाजन बनी हुई थी, एंड हम आई गेस बहुत ही स्टूपिड बात पे हंस रहे थे, विच वॉज समथिंग रिलेटेड टू आर डायरेक्टर सर, वो उन्होंने कुछ तो बोल दिया था एंड वी वर लाफिंग एंड देन वी रियलाइज दैट इट्स सच अ गुड फ्रेम, देन वी फेक द कैंडिड. सो बेसिकली फर्स्ट इट वॉज रियल, बट देन वी वर लाइक वी लुक क्यूट लाइक दिस यू नो डूइंग दिस, सो वी फेक द कैंडिड फ्रॉम द टॉप. एंड आई गेस हु क्लिक दिस पिक्चर, आई गेस या तो ऋचा जी ने खींची थी या फिर विक्रम ने खींची है ये पिक्चर. ओके नेक्स्ट, लेट्स गो टुवर्ड्स नेक्स्ट पिक्चर. ओह, ये तो गुल मैम के साथ की पिक्चर है, आई रिमेम्बर दिस वन, दिस वाज आई वाज वेरी नर्वस एंड वी हैड दिस डांस सीक्वेंस फॉर प्रोमो, एंड मुझे डांस में ना बड़ा, मतलब इट्स नॉट लाइक आई एम शाई और समथिंग, बट हाँ समटाइम्स यू नो आई डोंट नो व्हाट टू डू एंड आई एम कंफ्यूज्ड एंड लर्निंग एंड एवरीथिंग, बट सो गुल मैम वाज टीचिंग मी दिस ड्यूरिंग आर प्रोमो शूट. सो ये मुझे विक्रम के साथ करना था, विक्रम ने मुझे ऐसे बाहों में लेके ऐसे करना था, सो शी वाज टेलिंग विक्रम की ऐसे करना है, सो गुल मैम और मैं डांस कर रहे थे वहां पे, सो इट वाज प्रीटी ब्यूटीफुल. ओके द नेक्स्ट पिक्चर. This is from Kaliri. Oh my God, this I'll cry. I miss everybody so much. They were beautiful people. I just love them so much. So there's Anina ji, Jassi ji, Richa ji, Sagar ji, Ayush, Ekroop, and there's somebody who मुझे दिख नहीं रहा है. I guess
पता नहीं. एनीवे, तो दिस इज फ्रॉम पटियाला. पटियाला में कड़कों की ठंड थी, बहुत ठंड थी वहां पे. हम एक घर में शूट कर रहे थे जहाँ पे काफी पटियाला हाउस एंड ऑल, काफी मूवीज का शूट हो चुका है. एंड वहां पे वी क्लिक्ड दिस पिक्चर, यू नो, जो हमारा प्रोमो शूट हुआ था. उसमें प्रोमो में ऐसा था, जैसी जी मुझे ऐसे बोलती है, जो मेरी मम्मी बनी होती है, कि इसके लिए मेरे को लड़का कैसे मिलेगा, मर जा मतलब समझ जा मीरा, की करा मैं तेरा. सो शी वाज डूइंग ऑल दैट एंड आई वाज लाइक, शादी उसी से करूंगी जो समझेगा मुझे. तो ये उसी का पोज मैंने ऐसे कॉपी कर लिया. माय दैट्स अ गॉड. ब्यूटीफुल ओके, नेक्स्ट मेमोरी. ओह, आई लव वन. दिस पिक्चर. दिस इज माय फेवरेट, वन ऑफ माय फेवरेट पिक्चर्स. या सो इसकी रियल स्टोरी बताऊंगी मैं. ऑनेस्टली द रियल स्टोरी इज, सो विक्रम और मैं ना, हम बिल्कुल फोटोज नहीं खिंचवाते यार. ना मुझे फोटो खिंचवाना पसंद है और ना ही विक्रम को. हम दोनों बिल्कुल ऐसे है कि ठीक है अदिति, ना अपना कैमरा अच्छे. थोड़ा सा नीचे, सॉरी हम इंटरप्टिंग, थोड़ा सा कैमरा नीचे या करें, ठीक है, वो आपका फेस कट हो जाता है. सॉरी. हाँ, सो बेसिकली मैं विक्रम और मुझे फोटोज खिंचवाना बिल्कुल पसंद नहीं है उतना ज्यादा जितना यूजुअली लोग खिंचवाते हैं. नहीं वो ऑन ऑब्सेस्ड विद स्क्रीन कपल्स पिक्चर्स. खिंचवाते हैं. या सो हम लोगों तो बिल्कुल ऐसे लगता है अरे फोटो खिंचवानी है. अच्छा, देन वन डे तो बड़ा आई सॉ मसला हो लॉट ऑफ गया. क्यूट अ लॉट ऑफ क्यूट पिक्चर्स ऑफ लॉट ऑफ यू नो कपल्स एंड ऑल एंड पेयर्स ऑन स्क्रीन पेयर्स. एंड आई वाज लाइक यार विक्रम वी डोंट हैव एनी गुड पिक्चर यार, वी हैव टू क्लिक समथिंग क्यूट. सो वी जस्ट सैट ऑन दी स्टेयर्स एंड वी क्लिक्ड ऐसे कि क्या करे क्या नहीं करे क्या करे. एंड देन वी वर लाइक ओके आई विल पिक योर चीक्स एंड यू नो. सो दैट्स व्हाट हैपेंड एंड वी क्लिक्ड लाइक 100 पिक्चर्स दैट डे. उसी दिन की पिक्चर्स है. बस उसके बाद से आज तक भी इतनी क्यूट पिक्चर हुई नहीं. ओके, द लास्ट पिक्चर. आई एम नॉट अ फूडी बट आई क्लिक्ड लाइक आई एम अ फूडी. रोशनी जुनैद खान जो थी वो बहुत खाती थी और रोशनी के चक्कर में अदिति को बहुत खाना पड़ता था. तो सेट पे इतना टेस्टी टेस्टी खाना आता था बिकॉज एज अ कैरेक्टर रोशनी एक ही बारी में सब खा जाती है ऐसे पूरा लिटरली खा जाती है. सो आई एम नॉट लाइक अ फूडी फूडी. मुझे दो बाइट हर चीज की टेस्ट करा दो आई एम ओके. बट रोशनी तो एकदम खाती जाती है सब कुछ मिक्स करती जाती है. सो आज रोशनी ही मैं सब कुछ मिक्स कर रही थी. एक हाथ में पास्ता है एक हाथ में कुछ है सब एक साथ खा रहे हैं. सो ये तब की पिक्चर है. आई वाज लाइक मेरी कोई अगेन मेरी कोई ज्यादा पिक्चर्स मैं खींचती नहीं हूँ. सो ये मेरी क्रिएटिव ने खींच दी थी बाय चांस. मैं नौटंकी कर दी ऐसे ऐसे लेके प्रैक्टिस कर रही थी कि इस हाथ से तो खाऊंगी इस खाने हाथ में से सबसे ज्यादा क्या खाऊंगी. पसंद है? लाइक व्हाट यू लाइक द यार मोस्ट? I'm very awkward to tell this publicly. पता है मेरे को बहुत फनी चीज बहुत ज्यादा पसंद है. मुझे राजमा चावल भी पसंद है मम्मी के हाथ के. बट ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट मुझे खिचड़ी बहुत पसंद है और स्पेशली लॉकडाउन के बाद से मुझे खिचड़ी बहुत पसंद आने लगी. सिंपल प्लेन खिचड़ी यू नो इट्स जस्ट बहुत फुलिंग मतलब फिलिंग होती है भूख भी मिट जाती है यमी भी लगती है. एंड मुझे ना ना तीखा पसंद है और ना मीठा पसंद है. तो मुझे फीका और रियली? नमकीन पसंद है. तो मैं खिचड़ी और राजमा चावल में बहुत खुश हूँ. दैट्स ओ माय गॉड. लाइक यूजुअली व्हाट हम, आई वाज मुझे लाइक भी दिस ना, इज मतलब नॉट मुझे गुड. जब मैं बीमार होती हूँ मुझे खिचड़ी खानी पड़ती है ना, लाइक नो, बीमार किसी से को नहीं बीमारी में भी पसंद खिचड़ी, ना फीका खिचड़ी. खाना नहीं खा सकते. पर अफसोस पता नहीं क्यों मुझे मिर्ची भी नहीं पसंद. मुझे मिर्ची तो मेरे से खाई ही नहीं जाती. एंड ना तीखा खा सकती हूँ ना मुझे मीठा पसंद है कि मैं मीठा खाऊं. सो आई थिंक आई बैलेंस इट विद अ लिटिल सॉल्टी और सिंपल प्लेन बेसिक फूड. ब्लैंक फूड आई रियली लाइक. इट्स वियर्ड आई नो बट ओके इट्स मी. ऑल ओके, लेट्स गो टू द नेक्स्ट सेगमेंट. राइट आई विल शो यू फ्यू पिक्चर्स एंड यू विल टेल मी हु विल यू डीएम एंड हु विल यू अनफॉलो. ओके, ओके या शिवन एंड That's खुशहाल. Shivan. Okay, I know Shivan, so I will definitely DM Shivan. And I don't know Kushal, so I might just unfollow him. ओके, हु इज द बेटर एक्टर? Who is the better actor? That's who's that? That's Shivani and Shivangi that's Heli. and okay, शिवांगी एंड हेली. आई थिंक आई एम श्योर कि ये रिश्ता इतने सालों से चल रहा है तो शिवांगी बहुत ही अच्छी एक्टर होगी. आई हैवन्ट सीन देयर वर्क योर मच बट यार फॉरएवर क्रश रणबीर यार और रणवीर ऋतिक. सिंह. बट आई वुड से कपूर बिकॉज
या ही इज क्यूट एंड आई रियली लाइक हिज वर्क. वो जितना करता है ना उतना वो अमेजिंग कर देता है. मतलब रॉकस्टार इज माय फॉर एवर एंड एवर फेवरेट मूवी. मैं भूल ही नहीं सकती वो मूवी. आई लव इट. ओके, हु विल यू डीएम एंड हु विल यू अनफॉलो? दैट इज जैस्मिन इज इट एंड द अदर वन या इज जैस्मिन, एरिका. एरिका. ओके, I don't have to unfollow them because I'm not following any of them. But If you have to DM any of them, who would you? I think Erica, because I've met Erica and I went to her set as well once for this promotional shoot, and she's really sweet. We danced together, so I'll DM her. Okay. Who will Yeah. you date and who will you ditch? Arjit and Vikram. I don't know if I have to choose who to date. I don't want to ditch any of them. They both are so good looking guys. Like, I've been lucky enough to work with two hot guys. So I don't want to ditch them. I might पड़ेगा, लकी यू. है ना बहुत. एंड आई डोंट या वांट टू डिच एनी ऑफ देम. एंड आल्सो आई डोंट वांट टू डेट, मतलब रियल लाइफ में तो दोनों को कभी डेट नहीं किया और ना ही कर रही हूँ, ना करूंगी. बट इफ आई हैव टू चूज वन, हाउ विल आई? दोनों इतने हॉट है यार, कम ऑन, डोंट फसाओ मी इन दिस. ओके, लेट्स गो टुवर्ड्स द नेक्स्ट द लास्ट सेगमेंट. आई शो यू फ्यू द लास्ट फ्यू ओके. वीडियोस. ओके, एंड यू हैव टू गेस द सॉन्ग और द मूवी, एंड यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम योर फॉलोअर्स एज वेल. ओके, All right. वाज फन. डिड यू एंजॉय? Yeah, I did. Thank you so much. I was pretty cool. I really like the segments and what you did with the screen. Pretty cool. ओके, थैंक यू. बाय द वे, इफ यू अगर आपको चांस मिले टू गेट द विद इन द रियलिटी शोज लाइक खतरों के खिलाड़ी या बिग बॉस, वुड यू लाइक डू दैट? Yes. I would love to do खतरों के खिलाड़ी. I really wish I get an opportunity for that because not Big Boss, फेयरलेस? but हाँ, definitely खतरों के खिलाड़ी, because मुझे stunts करने में इतना मजा आता है ना. I don't wanna miss out on खतरों के खिलाड़ी. ओके. अदिति, बिफोर वी लीव, क्योंकि Yeah. आपके इतने सारे फैंस ने मुझे इतने सारे मैसेजेस किए एंड दे वो ऑल वर जी. लाइक कि प्लीज टेक माय नेम ऑन लाइफ, प्लीज टेक माय नेम ऑन स्वाइप, चूज द 5 लकी वंस, बिकॉज़ Okay. आई कुडंट, सबके नाम तो हम ले नहीं सकते. सो Right. देयर्स किमजा मिर्जा. Hi, Kimza Mirza. How are you? Such a cool name, huh? विद्या, Hi, Vidya. I think you're from Tamil Nadu. I know you. Yeah. या सना Yeah. Hi, Sana. What's up? एंड जयश्री. Jesvi. या एंड Hi, हृदया. Jesvi. Hidya. या आई होप आई मिस आई प्रोनाउंस कर रही हूँ, क्योंकि आई डोंट नो इंडियन नेम्स के यही प्रोनाउंसिएशन है, Oh, I don't know, बिकॉज दे आर baby. टू I'm ऑफ देम फ्रॉम sorry. इंडिया. सो आई एम All जस्ट right. आई डोंट नो. All right. सो But आई थिंक lots of बिफोर love and lots of blessing to everyone who messaged her, DM'd her and asked questions. I know हम सारे questions के जवाब नहीं दे पाते, नहीं but कर I really सकते. hope कि हम next segment में कभी ना कभी आपके सारे questions का जवाब जरूर दें. But thank you guys. एंड बिफोर यू लीव अदिति, आपका कोई भी Yes. मैसेज आपके लाइक पाकिस्तानी फैंस के लिए? Guys, please प्यार बरकरार रखिए एंड हम भी आपसे बहुत प्यार करते हैं. थैंक यू सो मच. एंड आप लोग बहुत अमेजिंग हो. थैंक यू इतना प्यार देने के लिए, वो भी उस एक एक बॉर्डर पार से इतना प्यार मिलना एक अलग ही फीलिंग होती है. सो आई मस्ट से आई एम रियली ब्लेस्ड टू हैव यू ऑल. आपको सारी ब्लेसिंग्स मिले और सारी खुशियां मिले. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी, थैंक यू सो मच फॉर थैंक यू. एक्सेप्टिंग दिस, थैंक यू. एंड इट वॉज अरे यार, लवली हैविंग यू अदिति. एंड बिफोर वी लीव, आई सेम आई यार. वॉन्टेड टू टेल यू, देर वॉज अ मैसेज दैट पीपल हु आर सेइंग हाई फ्रॉम बांग्लादेश, हाई फ्रॉम तमिलनाडु, एंड दे यस, आर मुझे आंध्र आई प्रदेश, डोंट नो आई तमिलनाडु, प्रोनाउंसिंग राइट. या या श्रीलंका, लॉट ऑफ पीपल का फ्रॉम एवरी कम दिस एवरीवेयर, इंडिया. सो यू कैन से हाई टू एवरीबॉडी हु हियर जॉइनिंग अस गाइस, राइट नाउ. थैंक यू सो मच. थैंक यू. एंड यू हैव अ थैंक यू. लॉट थैंक ऑफ यू. थैंक यू फॉर फैंस लविंग मी. एंड यू आर सो ब्लेस्ड. माशाल्लाह माशाल्लाह, यस, टच वुड. थैंक यू. थैंक यू. एंड थैंक बेस्ट यू ऑफ सो लक फॉर योर मच. फ्यूचर प्रोजेक्ट. थैंक यू टू यू सो टू. मच. थैंक यू.
See you. Allah Thank you, Hafiz. guys. Bye. Hafiz, bye. Thank you, guys.